ट्रेन का पूरा बोगी खाली है। हम जब टिकट बुक कर रहे थे तो दिखा रहा था वेटिंग में है। 1.5 घंटा का सिर्फ हमको सफर करना था, उसमें भी वेटिंग दिखा रहा था और यहाँ पूरा बोगी खाली है। इसीलिए तो ट्रेन में लोग बिना टिकट के चढ़ जाता है। टिकट मिलेगा ही नहीं तो बिना टिकट के ना चढ़ेगा। जब ईमानदारी से ट्रेन का टिकट कटा के सफर करना चाह रहे थे तो टिकट मिला नहीं। अब बेईमानी का बुद्धि अपनाना होगा। काहे कि ये दुनिया बहुत खराब है साहब, बहुत खराब है। यह बेईमानी चलता है, ईमानदारी से कुछ नहीं मिलता है। 2 वक्त का रोटी भी नहीं कमा सकता आदमी ईमानदारी से। अरे देखो क्या समय आ गया है, हम बोल रहे हैं लेकिन हमारा बात सुनने वाला यहाँ कोई बैठा ही नहीं है। बेकार बोल रहे हैं ना। अगर हम यहाँ ऐसे ही बैठे रहे तो टीटी जरूर आएगा और पूछेगा टिकट है कि नहीं, तो क्या जवाब देंगे। इसीलिए कोई पैतरा लगाना पड़ेगा हमको।